तो गाइस क्या आपके भी मोबाइल के अंदर कोई भी वीडियो प्ले करने पर आवाज़ नहीं आ रही है, स्पीकर से आवाज़ नहीं आ रही है, तो इस प्रॉब्लम को आप लोग ठीक करना चाहते हो। तो इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक करना है आज के इस वीडियो में हम लोग यही जानने वाले हैं। इस वीडियो में मैं आप लोगों को 2-3 तरीके बताने वाला हूं, जिन तरीकों को आप लोग फॉलो करके अपनी इस प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हो। तो सबसे पहला जो तरीका है, इसके लिए हमें सबसे पहले अपने मोबाइल के अंदर सेटिंग को ओपन करना है, ठीक है। तो मैं फटाफट से अपने मोबाइल की सेटिंग को ओपन कर लेता हूँ। जैसे आप लोग अपने मोबाइल की सेटिंग को ओपन करोगे, अब आप लोगों के सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिखाई देगा। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा साउंड से वाइब्रेशन का, इस पर क्लिक करना। जैसे आप लोग इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपका ये जो मीडिया का ऑप्शन है, ये कुछ इस तरीके से ऑफ होगा, मतलब कि इसके अंदर आपका पूरा कुछ इस तरीके से ऑफ होगा। आपको करना है क्या, इसे कुछ इस तरीके से फुल कर लेना है। जैसे आप लोग इसे फुल कर लेते हो, उसके बाद में आपको जो दूसरा ऑप्शन है रिंग टोन का, इस पे इसे भी कुछ इस तरीके से आप लोगों को फुल कर लेना है, ठीक है। तो मैं इसे भी फुल कर लेता हूँ। अब इसके बाद में आपको थर्ड वाले ऑप्शन पर भी क्लिक करना है, कुछ इस तरीके से इसे भी पूरा फुल कर लेना है, ठीक है। जैसे आप लोग इतना कर लेते हो, उसके बाद में आपको करना क्या है, इसके बाद में आपको अपने मोबाइल के अंदर फिर से वीडियो को प्ले करके देखना है। कोई भी एक वीडियो को उठा लेना है यूट्यूब से या कहीं से भी आपको प्ले कर लेना है। जैसे आप लोग प्ले करोगे, अगर आपका ये जो प्रॉब्लम था ठीक हो जाता है तो ठीक है। अगर फिर भी आपकी ये प्रॉब्लम नहीं ठीक होती है, तो अब मैं आप लोगों को एक दूसरा तरीका बता देता हूँ, जिससे आप लोगों की ये प्रॉब्लम ठीक हो जाएगा। इसके लिए आपको करना क्या है, अपने मोबाइल के अंदर पावर बटन को लॉन्ग प्रेस करके रखना है। जैसे आप लोग पावर बटन को लॉन्ग प्रेस करके रखोगे, तो यहाँ पर आपको एक रिबूट या रिस्टार्ट का ऑप्शन दिखाई देगा। इस पर क्लिक करना, आपका मोबाइल ऑटोमेटिकली स्विच ऑफ हो जाएगा और उसके बाद में ऑटोमेटिकली स्विच ऑन भी हो जाएगा। और आपकी ये प्रॉब्लम फिर से आप लोगों को वीडियो को प्ले करके देखना है और ये आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर आपकी ये प्रॉब्लम फिर भी नहीं सॉल्व होती है, तो इसके लिए आपको किसी मैकेनिक के शॉप पर जाना है और वहाँ पर जाकर इस प्रॉब्लम को ठीक करवा सकते हैं।